अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स जी, कैसे हैं आप और मैं कैसा लग रहा हूँ। आई थिंक तबीयत थोड़ी बिगड़ी वगैरह हुई है क्योंकि बारिश वगैरह आई हुई थी। तो आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि बागात का कितना फ़ायदा है और बागात हमारी ज़िंदगी में क्यों इतने ज़रूरी हैं। तो ये आप मेरे चारों तरफ देख सकते हैं, सारा बाग ही बाग है, बाग ही बाग है। मैं एक बाग में घेरा खड़ा हूँ, तो आप देख सकते हैं हमारे इर्द गिर्द तमाम तर सारे बाग ही बाग हैं। तो मैं आपको बताने ये वाला हूँ कि बागात के क्या फ़ायदे हैं। बागात के बहुत सारे फ़ायदे हैं। इससे हवा वगैरह बहुत ही जो साफ़ हो जाती है पौधों से, जो दरख्त हैं। और बागात का ये फ़ायदा है कि जो यहाँ पर रहते हैं, मतलब कि हम भी यहीं रहते हैं, हमारा यहाँ पर कज़न का घर है। आई थिंक मेरा घर तो मुल्तान में है, तो मैं इनके घर आया हुआ हूँ। लॉकडाउन के दिन है, तो यहाँ पर जो आवाम यहाँ पर रहती है उन्हें भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, क्योंकि वो अपनी लकड़ी जो है वो इन बागात से बना लेते हैं जाकर। और उसके बाद जो उनके जानवरों का जो घास वगैरह होता है वो भी ये देख सकते हैं आप, इतना ज़्यादा घास है कि यहाँ पर 5 से 7 जो जानवर हैं वो आराम से रोजाना का वो अपना घास कर सकते हैं। यहाँ से ये आप देख सकते हैं, सब यहाँ पे घास कर रहे हैं। और यहाँ पर बहुत ही प्यारा माहौल मुझे तो नज़र आ रहा है। तो चलें भाई गुलफाम से थोड़ी गपशप लगाते हैं। भाई गुलफाम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक अपने। मैं भी ठीक। और आप क्या कहना चाहेंगे इस बाग के हवाले से? भाई ये बाग हमारी जिंदगी के लिए अहम है या? बिल्कुल अहम है, लकड़ी, आम और घास फूस वगैरह। अच्छा, आपको आम भी खाने को मिल जाते हैं? हाँ जी, सब कुछ मिलता है। अच्छा, आप मतलब कि आम जाकर वहाँ से तोड़ लिए, खा लिए सुबह? जब वो बाग खत्म हो जाता है ना, इसलिए गुलाई करने हम जाते हैं, फिर वो खड़े होते हैं वो 50। अच्छा, इनका कहना है कि जब बाग खत्म हो जाता है तो वो जो मालिकान होते हैं बागात के वो छोड़कर चले जाते हैं, और उसके बाद जो बाग है वो बिल्कुल अकेला हो जाता है। उसमें जो लेबर्स के छोड़े हुए आम होते हैं वो भी ये जाकर वहाँ से हासिल कर लेते हैं, और लकड़ी वगैरह, और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि घास वगैरह ये भी वो भी ये यहीं से कर लेते हैं बआसानी से। और मतलब कि बहुत ही अच्छा यहाँ का माहौल है। हाँ, बिल्कुल अच्छा। और मतलब कि साफ हवा, साफ हर चीज़, ये आप देख सकते हैं। मैं आपको दिखा सकता हूँ अपने कैमरे में। जो मेरा दूसरा भाई है वो नहीं भागा और एक ही चला गया आगे, और हम अब दोबारा इनकी रेस लगवाते हैं। तो आपको दिखाते हैं कि कैसे इनकी रेस लगेगी और कैसे ये कौन जीतेगा और कौन नहीं। पहले उसे समझ नहीं लगी, वो एक ही भाग गया आगे। चलें जी, मुकाबला शुरू हो गया। आप देख सकते हैं ये इनका मंजर। ये तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी? अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें, और मेरी आने वाली हर नई वीडियो के लिए मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। इसी वीडियो से मैं इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।